फ्रोजन बड़े-बड़े अलग हैं। गुड्डे मेरे का टेस्ट ही ऐसा चटपटा होता है जो खाए वो करे ठीक। जो औरों की खुशी में अपनी खुशी पार्ले-जी जी माने खुशी बस। सिर्फ 15 रुपए में स्टिक शैम्पू हेयर कलर का छोटा पैक छोटे बालों के लिए। तो बताओ पुराना हेयर कलरिंग का तरीका। स्विच टू स्ट्रीक शैम्पू हेयर कलर। क्या ये परिवर्तन होगा होने वाली साजिश का आगाज चीन रात 9:30 बजे दंगल टीवी पर। मैं चाहता हूँ तू पल्लवी को ग्रूम करे, उसे ये सिखाए। तो क्या तू पल्लवी की जिम्मेदारी उठाएगा? शिवा का एक तरफा बयान जाने आएगा पल्लवी और जीत से मिलने। उसे इंग्लिश सिखाए। तो क्या तू पल्लवी की जिम्मेदारी उठाएगा? शिवा का एक तरफा बयान जाने आएगा पल्लवी और आनंद के रिश्ते में जाना। हर बहू की यही कहानी सासू माँ ने मेरी कदर न जानी। रात 10 बजे दंगल टीवी पर। नीनी नहीं आ रही है, मम्मा चाहिए। सर्दी खांसी हो तो हम ममा को बहुत मिस करते हैं, पर विक्स वेपर अब हमें ममा के पास होने का एहसास दिलाता है। विक्स में है कपूर जो खांसी से तैयार, मेंथॉल जो बंद नाक को खोले और नीलगिरी तेल जो बदन दर्द और जर्दत से लड़े, ताकि मिले चैन भरी नींद। कैसा है? सुला दिया।